रात के 12 बजे रवि अपने बाइक से सुनसान रास्ते से गुजर रहा था। अचानक एक औरत सफेद साड़ी में रास्ते के बीचों बीच खड़ी दिखी। रवि ने ब्रेक मारा, लेकिन औरत गायब हो गई। तभी बाइक बंद हो गई और चारों ओर धुंध छा गई। पीछे से एक आवाज आई, तू फिर आ गया। रवि ने पलट कर देखा, वही औरत, पर इस बार उसकी आंखें खून से भरी थीं। बताओ, डर लगा और सुन्नी है,